नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल एप्स में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप घर बैठे आसानी से और बिना ओटीपी के अपने मोबाइल से डाउनलोड कर सकते हैं जातीय आवासीय और आय। तो कैसे डाउनलोड करना है, आप हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहें शुरू से अंत तक, ताकि आप पूरा प्रोसेस समझ सकें। सबसे पहले दोस्तों आपको अपना गूगल पे क्लिक करना है। गूगल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है RTPS टाइप करने के बाद दोस्तों आप सामने इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पे RTPS की वेबसाइट पे क्लिक कर देना। RTPS उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। सबसे पहले आपको नीचे की ओर जाना है। नीचे की ओर जाने से पहले जाने के लिए उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा नागरिक अनुभाग आवेदन की स्थिति देखें। उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ समय के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको पूछ रहा है थ्रो एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर, थ्रो OTP एप्लीकेशन डिटेल्स। दो तरह से आप डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको थ्रो एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर। यहाँ पे अपना एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर डाल देना है। इसमें हमने अपना एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर डाल दिया। उसके बाद पूछ रहा है एप्लीकेशन सबमिट डेट, उस पर क्लिक कर देना है। एप्लीकेशन सबमिट डेट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों हमने क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पे डेट डाल देना है। दोस्तों हम यहाँ पे डेट डाल दिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपली कैप्चा कोड डाल देना है। कैप्चा कोड डालने के बाद सिंपली दोस्तों आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद कुछ समय के बाद फिर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। देखने यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे यस का ऑप्शन मिलेगा लिखा हुआ। एप्लीकेशन स्टेटस के नीचे एस का ऑप्शन मिलेगा, उस पर सिंपली क्लिक करना है। एस पे क्लिक करने के बाद कुछ समय के बाद दोस्तों फिर आपको यहाँ पे पूछेगा नेम ऑफ एप्लीकेंट, नेम ऑफ फादर्स जिनका डाउनलोड कर रहे हैं उनके फादर का नाम, और नेम ऑफ नीचे मदर्स का नाम पूछेगा। दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे टाइप कर देना है। दोस्तों हमने यहाँ पे टाइप कर दिया नेम ऑफ फादर्स और नेम ऑफ मदर्स यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो सर्टिफिकेट आप डाउनलोड कर रहे हैं वो उस पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे जैसे हम जातीय आवासीय डाउनलोड कर रहे हैं, यहाँ नीचे आपको मिल रहा है कास्ट सर्टिफिकेट, उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। कास्ट सर्टिफिकेट पर क्लिक कर देना है। नीचे आपको आ जाएगा डाउनलोड का ऑप्शन, सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों देखिए दोस्तों यह बन के तैयार हो गया है। ये अब डाउनलोड भी हो गया है। दोस्तों PDF में डाउनलोड हो गया है। दोस्तों देखिए यहाँ पे अब डाउनलोड हो गया। अब हम आपको दिखलाते हैं। देखिए दोस्तों यह जातीय आवासीय डाउनलोड हो गया, PDF में आ गया है। तो दोस्तों ये छोटा सा वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।